अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई एम योर मैम सादिया कुरैशी एंड टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट स्किमिंग एंड स्कैनिंग। आई हैव रेड योर बुक, बट इन दैट बुक द टॉपिक ऑफ स्किमिंग एंड स्कैनिंग इज़ नॉट दैट क्लियर। आई ट्राई टू एलेबोरेट दैट टॉपिक फ्रॉम दैट बुक, बट आई कुड नॉट फाइंड क्लूज फ्रॉम देयर। सो आई थॉट टू चेक इट ऑन द यूट्यूब एंड आई हैव फाउंड two lectures which are over there and which are really really very helpful for you people. So I'm not going to do it on my own, and I'm going to share these two videos for you people over there so that you can find them and you can get an idea that what is skimming and what is scanning, and afterwards we can discuss it in the group if you think that there are some parts which are very difficult. So I'm going to start the video now and you can check it out. And supporters like elementary school. Today we are going to look at two useful reading strategies, skimming and scanning. Both reading strategies can be useful when completing research projects or when you need to find answers from a large piece of text. This screencast will help you learn how to use skimming and scanning reading techniques. You will find out how you can use these techniques when completing research. Skimming and scanning are important because sometimes you don't have enough time to read an entire piece of text, or because many parts of a text is not relevant or useful to your purpose. Skimming is fast reading to get a general idea of the text. It will give you an overview or main points of the text. You may wonder what skimming looks like. When skimming text, you let your eyes run along the page or pages. You choose what to read. It is fast reading to get a general idea of the text. And it might be what you already do when you're on the internet. When skimming, you are looking for or reading keywords, bold words, headings or titles, and the first and last sentence of a paragraph or the first and last paragraph on a page. That really depends on the length of your text. Let's try. Let's say I am doing a research project on alligators. One thing I may want to put in my report is how alligators are different than crocodiles. By skimming, reading titles, bold words, first and last sentences of the paragraphs, I may find my information quickly. So I see a title all about alligators. By quickly skimming, I don't see any bold words or titles. So I'm going to begin reading the first and last sentence of the paragraph. Alligators come from a family of reptiles called crocodilians. Their skin is made of thick scales. There are two main types of alligator. American alligators only have them on their backs. I'm not finding information about how alligators and crocodiles are different yet. I'm going to try the next paragraph. Many people confuse alligators with crocodiles. Crocodiles can live in both fresh and salt water. This paragraph may have the information I need, so now I'm going to read it carefully for details. Scanning is a little different than skimming. When you are scanning, you are rapidly moving eyes over text to locate a specific detail, and you already know what you want to look for. When you need to scan, you are searching for or reading keywords. You're doing more searching and less reading. And you're looking for specific words, numbers, names, and so on. When you need to scan, you are searching for or reading keywords, numbers, or names. And this is specific to what you are searching for.
and headings or titles. Let's try. Sticking with my research project on alligators, I may want to include information on the life expectancy of alligators. I know that I need to search for a number, and a keyword I could scan for is for the word live. So I let my eyes scan. I don't read every specific word or detail, but I move my eyes quickly to find the word live or a number. Now, students, she's talking about that she wants to get an answer about the word that how long do alligators live. Now, this is the question that she would like to have an answer from this paragraph. But the text is not that clear inside it, and I'm feeling that I need to elaborate it. So I have stopped the video and I'm talking to you people. That she said that the question was that how long do alligators live? So this word live is over here. And she says that I need to find out that where is the living expectancy of an alligator is discussed. Yani jo lifespan hai alligator ka wo kahan likha hua hai. To main jaldi se padhungi aur phir wo ye keh rahi hai ki main jaldi se padhne ke baad foran jo hai wo uske andar se nikal lungi jahan par bhi live ke baad ya kuch years ka zikr hoga ya living style ka zikr hoga ya living how many years ka zikr hoga wo wahan se nikal lengi. So she's talking about this. Enemies. Alligators live, and here are two numbers. So I'm going to read carefully now to see if this is the information I need. How long do alligators live? Answer, alligators live about 50 years in nature. In captivity, they can reach more than 70 years of age. यानी आंसर्स जो हैं वो दो तरह से ठीक थे. कैसे आंसर ठीक था? एक था कि कैप्टिविटी में जो है वो 70 इयर्स, यानी अगर आप उनको जो है वो कैद करके रखते हैं या जिस तरह हम जू में रखते हैं किसी नेशनल पार्क में रखते हैं तो ओवर देयर दे कैन लिव फॉर 70 इयर्स, बट इन नेचुरल एटमॉस्फेयर दे कैन लिव फॉर 50 इयर्स. तो ये दो आंसर्स जो थे ये एक ही लाइन में लिखे हुए थे. तो इसका मतलब यही है कि आपने ये दोनों ही आंसर्स जो हैं वो लिखने हैं, दैट इन नेचुरल एटमॉस्फेयर दे कैन लिव फॉर 50 इयर्स एंड देन इन कैप्टिविटी दे कैन लिव फॉर 70 इयर्स. तो दीज टू आंसर्स आर correct and they are given in one line. So we need to know about it ke agar information ek se zyada saalon par bhi depend kar rahi hai to we need to write down the whole answer, not just the one thing that is discussed, maybe nature or maybe captivity. Hame dono ki baat karni hogi. Skimming and scanning does take time and practice to learn how to do. This reading technique is not always appropriate, especially when you need to read for comprehension or details. That it can be very useful if you need to find specific information quickly. Next time you need to find specific information quickly, skimming and scanning may help you. Until next time. Now I'm going to share the next video with you people, that is about the more rules and regulations. Skimming and scanning. What is skimming? To read quickly to get the general idea of a passage. मकसद ये था, सबसे पहली चीज हम जो प्रेसी राइटिंग कर चुके हैं, कम्प्रिहेंशन को गो थ्रू कर चुके हैं, उन्हीं दोनों से रिलेटेड है ये प्रोपोर्शन ऑफ द टेक्स्ट भी, कि हमें देखना ये है कि किस तरह से हम एक पैराग्राफ को पढ़ने के बाद सरसरी तौर पर पढ़ने के बाद उसके कुछ मेन आइडियाज जो है वो उसमें से कलेक्ट कर सके. सबसे पहली बात कि डोंट रीड एवरीथिंग बट ट्राई टू स्किप द टेक्स्ट. जैसे मैंने पहले बात की कि तेजी से एक पैराग्राफ को पढ़ना है और उस पैराग्राफ का जनरल आइडिया लेना है, ये है आपकी स्किमिंग. सबसे पहला पॉइंट कि डोंट रीड एवरीथिंग बट ट्राई टू स्किप द टेक्स्ट. हम टेक्स्ट को स्किप करेंगे और उसका जनरल आइडिया, उसकी मेन थॉट, मेन व्यू जो है वो हम इसमें से अखज करेंगे. दिस सीम्स अ लिटिल बिट अनक्लियर टू मी, सो आई थिंक दैट आई शुड नॉट गो फॉर द थिंग्स दैट आई हैव डाउनलोडेड, बट आई थिंक दैट आई शुड गो फॉर द थिंग्स दैट दैट आर डायरेक्टली कमिंग फ्रॉम YouTube.
बिस्मिल्लाहिर्रहमान, उन्हीं दोनों से रिलेटेड है ये तौर पर पढ़ने के बाद किमिंग। सबसे पहला पॉइंट कि डोंट रीड एवरीथिंग बट ट्राई थॉट, मेन व्यू जो है वो हम इसमें से अखज करेंगे, एक्सट्रैक्ट निकालना है। नंबर टू, रीड द फर्स्ट एंड लास्ट सेंटेंसेस ऑफ पैराग्राफ। जिस तरह एक पैराग्राफ जो है उसको थोड़ा सा पढ़ने से ही या उस पैराग्राफ को तेजी से पढ़ते हैं तो हमें अंदाजा हो जाता है कि इस पैराग्राफ में किस बारे में बात की गई है, वो चीज हमें एक्नॉलेज कर देती है कि ये पैराग्राफ किस बारे में है। उससे रिलेटेड हम पहले भी कुछ पढ़ चुके होते हैं कभी जिंदगी में, किसी वक्त भी किसी चीज का, एक रीडिंग के थ्रू या किसी को किसी से वाक्य सुनकर हमें सामना हुआ होता है उस टॉपिक का, तो इसलिए हमारे लिए इजी हो जाता है फौरी तौर पर रेफर करना उन तमाम चीजों को जो हम पहले से गो थ्रू कर चुके हैं। सेकेंडली, अ थर्ड पॉइंट है इसमें जी, रीड द इंट्रोडक्शन एंड द समरी। अब जब हमने उसका पहला पैराग्राफ पढ़ा या उसके दोनों तीनों पैराग्राफ जो थे हमने पढ़ लिए, जो स्किमिंग के लिए हमारे पास एक पैसेज आया, उनको पढ़ने के बाद हमें जज हुआ कि ये पैराग्राफ किस बारे में है, इसका इंट्रोडक्शन क्या है और किन पॉइंट्स को, किन चीजों के बारे में ये समराइज कर रहा है, हमारे सामने किसी चीज का व्यू ला रहा है। फोर्थ पॉइंट है, रीड अ फ्यू एग्जांपल्स अनटिल यू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट दे आर मेंट टू इलस्ट्रेट। गो थ्रू करते जाइए उस पैराग्राफ को थॉरली, सारे का सारा पढ़िए, लेकिन जिस तरह हमने कम्प्रीहेंशन में या प्रेसी में दो से तीन मर्तबा से बार बार पढ़ते हैं, उसकी बजाय हमारे लिए कोशिश ये होनी चाहिए स्किमिंग और स्कैनिंग के दौरान, स्किमिंग में हम लोग सरसरी तौर पर उस पैराग्राफ को पढ़ें और उसके मेन आइडिया को समझने की कोशिश करें। फिर उसमें से हमने मेन जिस्ट निकालना है, एक तो थरूली गो थ्रू किया, रुकने की जरूरत नहीं। फिर हमने फर्स्ट और लास्ट पैराग्राफ के ऊपर फोकस करना है, फिर उसमें से देखना है कि टॉपिक सेंटेंसेस कौन से हैं और तेजी से पढ़ते हुए जाना है। अब जब हमारे पास ये बात आएगी कि हमने स्किम कैसे करना है, उस पैराग्राफ को पढ़ तो लिया, हमने आइडिया ले लिया, थॉट्स पता चल गई, उसकी समरी हमें समझ आ गई, तो हम करेंगे रीड द टाइटल, उसका उन्वान पढ़ें, रीड द सब टाइटल और इंट्रोडक्शन, उसका तारफी पैराग्राफ जो था, जो तमहीद थी, उसे हमने गो थ्रू किया, फिर पहला सेंटेंस जो है हर पैराग्राफ का, ताकि हमें अंदाजा हो जाए, क्योंकि मुमकिन है और ज्यादा हद तक मुमकिन है कि एक्सट्रैक्ट हमें उसी पैराग्राफ के अंदर मिल जाए। हमने कोई भी उसके अंदर कोई तस्वीर, चार्ट्स या ग्राफिक्स दी गई हैं, उनको नोटिस करना है और फिर समरी पढ़नी है या लास्ट पैराग्राफ पढ़ना है अगर वहां पे उसके अंदर कोई मौजूद है, और अगर वो एक पैराग्राफ ही है तो फिर हमें उसी पैराग्राफ के जरिए उन चीजों को जज करना है। दूसरी चीज हमारे पास आती है स्कैनिंग। स्कैनिंग की सूरत यह थी कि स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, मखसूस मालूमात जो हमें उन पैराग्राफ्स में दी गई है, उसे हमने कीवर्ड्स उसके उठाने हैं, अहम पॉइंट्स, अहम नुक्ते, कोई ऐसा लफ्ज जो कि पूरी की पूरी लाइन को या पूरे पैराग्राफ को अहाता कर रहा हो उसको समझा सके। पर्टिकुलर नेम हो सकता है कोई, अगर किसी किस्म की डिटेल आप लोग गो थ्रू कर रहे हैं तो उसमें कोई टेलीफोन नंबर है, कोई डेट वगैरह मेंशन की गई है, कोई तादाद बताई गई है किसी चीज की, या किसी प्रोग्राम के बारे में कोई तारुफ दिया गया है, या कुजीन हमें दी गई है कोई भी। अब देखते हैं कि गेट ओनली व्हाट यू नीड। अब उसमें से वो जो की वर्ड हमने उठाना है अपनी मर्जी के मुताबिक, जिसकी हम समझते हैं कि हमें जरूरत है, ये हमारे काम आ सकती है चीज, तो स्कैनिंग करने के दौरान, तो स्कैनिंग इज रैपिडली रनिंग योर आईज ओवर द टेक्स्ट इन ऑर्डर टू लोकेट स्पेसिफिक डिटेल्स। तेजी से आंखों को घुमाते चले जाना उस सारे पैराग्राफ पे, गो थ्रू करना उसको, तेजी से पढ़ते पढ़ते गुजर जाना उस टेक्स्ट को, और उसमें से मखसूस तफासिल जो है उनको हमने इकट्ठा कर देना है। थ्री स्टेप्स हैं उसके, सर्चिंग फॉर की वर्ड्स, मूव क्विकली ओवर द पेज, और लेस रीडिंग एंड मोर सर्चिंग। हमने उसको पढ़ने की तरफ, उसके मुद्दे की तरफ ध्यान कम देना है और हमने ज्यादा ये देखना है कि उसमें से की वर्ड्स कौन से हैं, अहम चीज उसमें से कुछ ना कुछ तलाश करना है। ऑब्जेक्टिव्स क्या है या बेनिफिट्स क्या है स्कैनिंग और स्किमिंग के? सबसे पहली चीज के टॉपिक जो रीडिंग के लिए दिया गया है उसका टॉपिक आइडेंटिफाई करना। नंबर टू, टू नो द ओपिनियंस ऑफ पीपल, लोगों की राय जाननी है उसके बारे में। टू डिटरमिन द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ राइटिंग, हमने ये फैसला करना है कि ये क्यों लिखा गया ये पैराग्राफ और किस बारे में क्या जरूरत थी इसकी। फिर टू गेट द इम्पोर्टेंट पार्ट दैट वी नीड अ होल एंड नो रीडिंग, सबसे अहम चीज कि हमने सारे का सारा पढ़ भी लिया और हमने उसको रीड नहीं किया, बल्कि हमने सिर्फ उसमें से पर्टिकुलर चीजें, कुछ खास जरूरी बातें उसमें से उचक ली, अपने लिए निकाल ली, एक्सट्रैक्ट कर ली। और फिर जैसे मैंने पहले बात की कि हमने ये भी देखना है कि हमने इससे रिलेटेड पहले कुछ पढ़ रखा है,
या हमने कोई खबर सुनी है या हमने इस बारे में किसी से कोई वाक्या या कोई टिपिकल पॉइंट जो था वो पहले हमें मिल चुका है, इस बारे में हमने उसको गो थ्रू करना है कि आया हम इस बारे में पहले जानते हैं या हमारे लिए ये चीज नहीं है। एज फॉर द बेनिफिट अमंग अदर्स वी कैन सर्च फॉर अ स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन नीडेड फॉर अ टेक्स्ट रीडिंग और बुक्स क्विकली एंड एफिशिएंटली। ये चीज हमारी मदद करती है कि जब हमें आदत हो जाएगी स्किमिंग और स्कैनिंग की तो हम बड़ी बड़ी किताबों को भी बहुत जल्दी गो थ्रू कर सकते हैं, उसके मेन आइडियाज को चेकआउट कर सकते हैं, उनके पेजेस पर एक बर्ड आई व्यू देते हुए एक तायराना निगाह डालते हुए गुजर सकते हैं और अपनी मर्जी की बात उसमें से निकाल लेंगे। हमें सारी की सारी बुक को थॉरली टाइम यूटिलाइज करते हुए पढ़ना नहीं पड़ेगा। फिर दूसरी बात कि हम एक्सप्लोर कर सकते हैं मैं बहुत सारे पेजेस को बहुत थोड़े से वक्त में। और नंबर थ्री कि हमें ज्यादा टाइम भी हमारा वेस्ट नहीं होगा दूसरी चीजों को देखने के लिए, किताबों का कोई ढेर जो है उसको चेकआउट करने के लिए या उससे रिलेटेड जो सपोर्ट पर्टिकुलर एक्शन है उस इन्फॉर्मेशन को ढूंढने के लिए वो हमें नहीं गो थ्रू करने पड़ेंगे। तो कंक्लूजन की तरफ आता हूँ कि स्किमिंग एंड स्कैनिंग इज यूज्ड व्हेन रीडिंग ऑल टाइप्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स, हर किस्म के दस्तावेजात को पढ़ने के लिए इसकी जरूरत पड़ती है। वी स्किम टू गेट द आइडिया ऑफ व्हाट अ डॉक्यूमेंट इज अबाउट एंड टिपिकली स्किम ऑल डॉक्यूमेंट्स बिफोर वी एक्चुअली बिगिन टू रीड। हम किसी भी सोच को स्किमिंग उसकी कर सकते हैं, उसे अखज कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। स्किम के लफ्जी मानी है बालाई, ऊपर की तय, मेन थॉट, मेन आइडिया जो आपने उसमें से अखज किया। और स्कैनिंग के लिए मैंने जिस तरह बताया कि स्कैनिंग जो है वो आपके टिपिकल पॉइंट्स, कुछ मखसूस बातें, कुछ नंबर्स, कुछ डेट्स, कुछ आइडिया जो एक वर्ड के जरिए रिप्रेजेंट हो जाए उसे हम स्कैनिंग करते हैं। एज वी स्किम वी थिंक अबाउट द टॉपिक, वी थिंक अबाउट व्हाट वी ऑलरेडी नो अबाउट द टॉपिक एंड वी स्टार्ट टू गेस और एंटिसिपेट द डिटेल्स वी आर गोइंग टू रीड अबाउट। फिर स्कैनिंग की तरफ देखें कि वी स्कैन फॉर स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन, उसमें से मखसूस मालूम के लिए। वी वर्क क्विकली वेन वी स्किम एंड स्कैन। तो स्टूडेंट्स ये जो चीज थी ये हमने देखा कि इसमें आइडियाज जो हैं वो किस तरह से यूटिलाइज हो सकते हैं और हमें किस तरह से इन चीजों को गो थ्रू कर सकते हैं। स्किमिंग और स्कैनिंग के जरिए बड़े बड़े डॉक्यूमेंट्स को या बुक्स को हम बहुत शॉर्ट टाइम ऑफ टाइम पीरियड में गो थ्रू कर सकेंगे, उनके आइडियाज को समझ सकेंगे और उसके मुताबिक इंफॉर्मेशन ले सकेंगे। अब एक और बात कि जब हमने पेपर में ये पैराग्राफ हमारे पास आना है, अगर हमें अटेम्प्ट करना पड़ता है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें, तो हमने ये देखना है कि कौन सी ऐसी चीज थी कि जिसके लिए हमें इसकी प्रैक्टिस करवाई गई। ये स्किमिंग और स्कैनिंग क्या है, पेपर के दौरान जो पैराग्राफ आया हमने उसको गो थ्रू किया, उसमें से इंपॉर्टेंट अगर नीचे कुछ सवाल दिए गए हैं तो हम फौरी तौर पे उनके स्कैनिंग पॉइंट ऑफ व्यू से उसके आंसर्स करेंगे। स्किमिंग में हमने देखा कि हमने कोई एक टॉपिक उसको टाइटल दे दिया, अगर टाइटल दिया हुआ है तो हमने उसका व्यू देखना है कि वो क्या व्यू दे रहा है हमें, और साथ ही साथ हमने ये भी जज करना है कि ये किस तरह से इसको एंड अप करेंगे। ये आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा स्किमिंग और स्कैनिंग के बाद कि आप आसानी से बहुत सारी चीजों को मैनेज कर सकेंगे इनको गो थ्रू करने के बाद। जल्दी किसी चीज को, किसी डॉक्यूमेंट को पढ़ने में और उसको समझने में आपके लिए आसानी होगी। ये आपके सिलेबस का हिस्सा था। आज का टॉपिक हमारा यहाँ पे इख्तिताम पसीर होता है स्किमिंग और स्कैनिंग का। थैंक यू जी। हाय ओके गर्ल्स, सो बेसिकली हमने जब कल बात की थी तो हमने की थी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स की बात। तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स के साथ आपके कोर्स में एक टॉपिक है स्किमिंग और स्कैनिंग का। तो ये मेरे लिए बहुत ज़रूरी था कि मैं आपको स्किमिंग और स्कैनिंग के बारे में बताऊं। एंड आई ट्राइड टू गेट द नॉलेज फ्रॉम द बुक विच वॉज़ वेरी इनसफिशेंट ओवर देयर, सो आई थॉट दैट आई कैन शेयर दीज लेक्चर्स विद यू पीपल सो दैट यू कैन गो थ्रू। अब आपको टोटली अंदाज़ा हो गया कि स्किमिंग क्या है। स्किमिंग एक ओवरव्यू है और स्कैनिंग क्या है। स्कैनिंग इज लुकिंग फॉर द डिटेल्स दैट आर गिवन देयर इन टर्म्स ऑफ नंबर्स और इन टर्म्स ऑफ स्पेसिफिक नेम्स और प्लेसेस और यू नो टेलीफोन नंबर्स और नेम्स ऑफ प्लेसेस और यू कैन से कि कोई ईयर है जिसके बारे में बात की गई है, स्पेसिफिक बंदा है जिसके बारे में बात की गई है, कोई वैल्यू है या कोई मकदार है जिसके बारे में बात की गई है। तो आपको सिर्फ वो चीज़ें यानी जो छोटी छोटी चीज़ें हैं व्हाट वेयर हाउ व्हेन व्हाई एंड हाउ, ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो आप स्कैनिंग के ज़रिए भी हासिल कर सकते हैं। और स्किमिंग जो है वो आपने एक ओवरव्यू देखना है कि ओवरऑल मैसेज क्या है, ओवरऑल पर्पस क्या है, ओवरऑल टॉपिक क्या डिस्कस हुआ है, ओवरऑल
पॉइंट्स जो हैं वो क्या डिस्कस हुए हुए हैं, उसमें आपने फर्स्ट और लास्ट सेंटेंसेस लाजमी पढ़ने हैं. सो दिस इज़ हाउ योर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स कैन बी एनहेंस्ड एंड यू कैन यू नो गो थ्रू ऑल दिस मेन पॉइंट्स वंस अगेन एंड यू कैन कम बैक विद अ वेरी विविड आइडिया ऑफ योर पैराग्राफ्स दैट आर गिवन देयर इन योर एग्जाम्स. सो एग्जाम्स के लिहाज से नहीं बल्कि प्रैक्टिकल लाइफ में भी स्किमिंग और स्कैनिंग कैन हेल्प यू अलॉट टू यू नो जस्ट गो थ्रू समथिंग दैट इज़ इन डिटेल एंड देन यू कैन कम बैक with the specific details that are asked there in terms of questions. So अब आप अगर अपनी book खोलेंगे तो इसके बिल्कुल start में आपको कुछ paragraphs दिए हुए हैं, कुछ personalities हैं जिनके बारे में paragraphs दिए हुए हैं. वो बेसिकली क्या है, वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स हैं. आप वहाँ पे अप्लाई करेंगे स्किमिंग एंड स्कैनिंग की टेक्निक और उसके आंसर्स मुझे करेंगे. तो होमवर्क इज़ फॉर यू पीपल दैट यू हैव टू गो थ्रू टू फर्स्ट टू पैराग्राफ्स दैट आर देयर. लेट मी टेल यू विच टू पैराग्राफ्स यू आर गोइंग टू डू. द फर्स्ट वन इज अबाउट कैप्री आइलैंड and the next one is about Arfa Karim Randhawa. I think that you can do Capri Island and Arfa Karim Randhawa for today's homework. And we are going to talk about the next skills tomorrow, inshallah. Till then, Allah Hafiz. Take care of yourself and please do your homework. Allah Hafiz. Students of Porter's Lake Elementary.